क्योंकि शुगर भी है ना, तो शुगर के हिसाब से मुझे ये सूट करी। मतलब मुझे जैसे काफ़ी खांसी होती थी मुझे रात को, और मैं इसे पीती थी तो मुझे बहुत आराम मिलता था इसे पी के। रात को जब सोते हुए पीती अच्छा थी। सोते हुए पी लेते थे हाँ, आप? जब ज़्यादा होती थी। वैसे हम दिन में नहीं पीती। हाँ। जैसे आजकल मेरे गले में दर्द हल्का सा वो हो रहा, हाँ मतलब दर्द से जैसे हो ना, सटकने में दिक्कत हो रही, जी। तो मैं यही इस्तेमाल करती हूँ। इससे फायदा है? इससे मुझे आराम मिलता है। ठीक है।